जेठा बुट्टा खानपुर तहसील में ये मेला हर साल बैसाखी से पहले मनाया जाता है। ये उसकी ये है जो झूले हैं। इसके बाद ये बैसाखी की फसल तैयार हो जाएगी। ये बैसाखी काटेंगे, गंदम काटेंगे। ये खुशी का इजहार कर रहे हैं लोग। ये मेला है, साथ ही कानपुर के मज़ाफ़ात में ये मेला है, उसका ये लोग आए हुए हैं मेला देखने के लिए। एक साइड पे मैं लेके आया हूँ जहाँ पे झूले लगे हुए हैं। इन्हों के कारीगर भाई काशिफ से भाई आसफ अनुस्पंकर इन्हों की तरफों तमाम मेरे दोस्तों मेरे भाइयों सज्जना बेलियां जिला जिमीदारों मेले मालकों पीर भाइयों दुकानदारों आंडिया गोडियां अस्सलाम वालेकुम। 10 रुपए का बड़ा गिलास 20 रुपए का पता नहीं लगता नार मार्टे ने देसी वाला शरबत पियोगे इंशाल्लाह बार बार पियोगे। शरबत का छोटा गिलास 10 रुपए का बड़ा गिलास 20 रुपए का। जेडे दोस्त भरा शरबत पी रहे नहीं इन्हों को कुछ लोग तसल्ली करके फिर पियो। शरबत का छोटा गिलास 10 रुपए का बड़ा गिलास 20 रुपए का। चलो जी दूरों दूरों ये गाड़ी है मेले पे लेकर। शरबत पी के देखो, अजमा के देखो, पीन वाले के देखो।